कहाँ पेन है? कहाँ तक? ये रुको एक सेकंड, ये दबाने से आ रहा है पेन, है ना? ये रिब आप इसको 3 डायमेंशनल में सोचो कि ये पूरी रिब एक चल रही है, ठीक है? इस रिब की अलाइनमेंट खराब है, जैसे यहाँ पेन है, यहाँ पेन है, यहाँ पेन है, तो हमें रिब को सेट करना है। ये अलाइनमेंट में आके बिल्कुल ढीला छोड़ दो, हल्का सा सांस छोड़ो, रिलैक्स। हल्का हुआ यहाँ से? पेन तो नहीं होगा। अब नहीं हो रहा? होगी सेट, ठीक है? लंबा सांस लो, अब खांस के देखो, कफ करके देखो, पेन आ रहा है?